सो देख सकते हो तस्वीर के बीच जिथे कि निहंग सिंह जथेबंदियां जड़ियां अज लगातार तीसरे दिन जिहड़ा कि चंडीगढ़ मोहाली के बॉर्डर से डटिया हुई सी सीएम की कोठी का जिहड़ा कि घराब करन दे लई जाना सीगा तां लेकिन पैरामिलिट्री फोर्स ते इस दे नाल मोहाली और चंडीगढ़ की पुलिस के वलों जिहड़ा कि रोकया गया लेकिन पानी की जिहड़ी लगातार बौछार भी इन्हां दे उपर कीती जा रही है लेकिन पुलिस के नाल और जिहड़ी बंदी सिंघां दी रिहाई नूं लै के मोर्चे तों जिहड़े अज जत्था आया सीगा तां उन्हां नूं चंडीगढ़ बॉर्डर ते रोक के बैरीकेडिंग जिहड़ी कीती गई सी तां इस दे नाल नाल जिहड़ा जत्थेबंदियां दी ते पुलिस प्रशासन दे नाल तिखी बहस भी होई लेकिन उस तो बाद जिहड़ा पुलिस दे वल्लों जिहड़ा अपने बल का प्रयोग करते हुए और हल्का लाठीचार्ज भी जिहड़ा कीता गया लेकिन जिहड़ियां सिख जत्थेबंदियां और जिहड़ी निहंग सिंह फौजां जिहड़ियां इत्थे मोर्चे ते डटियां होईयां सीगियां तां उहनां दे उत्ते जिहड़ी पानी दी भी जिहड़ी बौछार भी कीती गई तां उहनां नूं जिहड़ा इत्थों खदेड़िया भी गया लेकिन उस दे बावजूद भी जिहड़ा हुण सिंह जत्थेबंदियां इत्थे डटियां होईयां ने और तलवारां और शस्त्र इहनां दे हत्थ दे विच ने लेकिन हौसले होर भी बुलंद ने तां जिन्हां दे वल्लों ਕਿਹਾ ਜਾ ਰਿਹਾ ਹੈ ਕਿ ਅਸੀਂ ਆਪਣੀ ਜਾਨ ਦੇ ਦਾਂਗੇ ਆਪਣੀ ਕੁਰਬਾਨੀ ਦੇ ਦਾਂਗੇ ਲੇਕਿਨ ਬੰਦੀ ਸਿੰਘਾਂ ਦੀ ਰਿਹਾਈ ਅਸੀਂ ਕਰਵਾ ਕੇ ਰਾਂਗੇ ਲੇਕਿਨ ਇਸ ਦੇਖਿਆ ਜਾ ਸਕਦਾ ਕਿ ਹੁਣ ਜਿਹੜਾ ਮਾਹੌਲ ਤਣਾਅਪੂਰਕ ਜਿਹੜਾ ਹੁੰਦਾ ਨਜ਼ਰ ਆ ਰਿਹਾ ਹੈ ਮਾਹੌਲ ਤਣਾਅਪੂਰਨ ਹੁੰਦਾ ਜਾ ਰਿਹਾ ਹੈ ਔਰ ਉਸ ਤੋਂ ਬਾਅਦ ਜਿਹੜਾ ਕਿ ਪੁਲਿਸ ਪ੍ਰਸ਼ਾਸਨ ਦੇ ਵੱਲੋਂ ਜਿਹੜਾ ਕੋਸ਼ਿਸ਼ ਕੀਤੀ ਗੱਲਬਾਤ ਦੇ ਜ਼ਰੀਏ ਕੋਸ਼ਿਸ਼ ਕੀਤੀ ਜਾ ਰਹੀ ਹੈ ਕਿ ਮਾਹੌਲ ਨੂੰ ਸ਼ਾਂਤ ਕਰਵਾਇਆ ਜਾ ਸਕੇ ਲੇਕਿਨ ਜਦੋਂ ਪਾਣੀ ਵੀ ਉੱਥੇ ਬੁਛਾਰ ਕੀਤੀ ਜਾਂਦੀ ਹੈ ਔਰ ਸਿੱਖ ਜਥੇਬੰਦੀਆਂ ਨੂੰ ਜਿਹੜਾ ਕਿ ਖਦੇੜਿਆ ਜਾਂਦਾ ਹੈ ਤਾਂ ਉਸ ਤੋਂ ਬਾਅਦ ਜਿਹੜਾ ਕਿ ਹੁਣ ਰੋਸ਼ ਜਿਹੜਾ ਜਥੇਬੰਦੀਆਂ 'ਚ ਹੋਰ ਵੀ ਹੁਣ ਜ਼ਿਆਦਾ ਵੱਧਾ ਨਜ਼ਰ ਹੋਇਆ ਆ ਰਿਹਾ ARP ਫੋਰਸ ਮੋਹਾਲੀ ਪੁਲਿਸ ਔਰ ਚੰਡੀਗੜ੍ਹ ਪੁਲਿਸ ਸਮੇਤ ਔਰ ਇੱਥੇ ਕਈ ਜਿਹੜਾ ਤਮਾਮ ਪੁਲਿਸ ਜਿਹੜਾ ਪ੍ਰਸ਼ਾਸਨ ਵੀ ਇੱਥੇ ਮੌਜੂਦ ਹੈ ਔਰ ਜਿੱਥੇ ਤਿੱਖੀ ਬਹਿਸ ਹੁੰਦੀ ਨਜ਼ਰ ਆ ਰਹੀ ਹੈ ਸਿੱਖ ਜਥੇਬੰਦੀਆਂ ਦੇ ਨਾਲ ਨਾਲ ਜਿਹੜਾ ਕਿ ਸੋ ਗੱਲਬਾਤ ਕਰਨ ਦੀ ਕੋਸ਼ਿਸ਼ ਕਰਾਂਗੇ ਜਿਹੜੇ ਨਿਹੰਗ ਸਿੰਘ ਫੌਜਾਂ ਵੀ ਇੱਥੇ ਮੌਜੂਦ ਨੇ ਤਲਵਾਰਾਂ ਉਹਨਾਂ ਦੇ ਹੱਥ ਵਿੱਚ ਨਜ਼ਰ ਆ ਰਹੀਆਂ ਨੇ ਔਰ ਖਾਸ ਜਿਹੜਾ ਰੋਸ਼ ਦੇਖਣ ਨੂੰ ਮਿਲ ਰਿਹਾ ਕੀ ਕਹਿਣਾ ਚਾਹੋਗੇ ਬਾਬਾ ਜੀ ਅੱਜ ਪੁਲਿਸ ਪ੍ਰਸ਼ਾਸਨ ਦੇ ਵੱਲੋਂ ਜਿਹੜੀ ਪਾਣੀ ਦੀ ਬਰਸਾਤ ਵੀ ਕੀਤੀ ਗਈ ਹੈ ਸੋ ਹਲੇ ਇਸ ਜਿਹੜਾ ਮੁੱਦੇ ਦੇ ਕੋਈ ਵੀ ਹਲੇ ਜਿਸ ਤਰ੍ਹਾਂ ਗੱਲਬਾਤ ਕਰਨ ਨੂੰ ਤਿਆਰ ਨਹੀਂ ਹਨ ਕਿਉਂਕਿ ਖਾਸਾ ਜਿਹੜਾ ਰੋਸ਼ ਵੀ ਜਿਹੜਾ ਇੱਥੇ ਦੇਖਣ ਨੂੰ ਮਿਲ ਰਿਹਾ ਪਾਣੀ ਦੀ ਬੁਛਾਰ ਜਿਹੜੀ ਕੀਤੀ ਗਈ ਹੈ ਇਸ ਤੋਂ ਬਾਅਦ ਜਿਹੜਾ ਔਰ ਇੱਥੇ ਜਿਹੜੇ ਸਿੱਖ ਜਥੇਬੰਦੀਆਂ ਨਾਲ ਗੱਲਬਾਤ ਕਰਨ ਦੀ ਕੋਸ਼ਿਸ਼ ਕਰਾਂਗੇ ਔਰ ਪਾਣੀ ਦੀ ਬੁਛਾਰ ਦੇ ਨਾਲ ਬਹੁਤ ਸਾਰੇ ਜਿਹੜੇ ਸਿੰਘਾਂ ਦੀ ਜਿਹੜੇ ਪੱਗਾਂ ਵੀ ਉਤਾਰੀਆਂ ਗਈਆਂ ਨੇ ਇਸ ਦੌਰਾਨ ਲੇਕਿਨ ਉਹ ਫਿਰ ਵੀ ਆਪਣੇ ਮੋਰਚੇ ਦੇ ਡਟੇ ਹੋਏ ਨੇ ਸੋ ਜ਼ਰੂਰ ਇਹਨਾਂ ਦੇ ਨਾਲ ਗੱਲਬਾਤ ਕਰਾਂਗੇ ਕਿ ਆਖਰ ਪੀਸਫੁਲ ਪ੍ਰੋਟੈਸਟ ਜਿਹੜਾ ਕੀਤਾ ਜਾ ਰਿਹਾ ਲੇਕਿਨ ਕੁਛ ਤਿੱਖੀ ਬਹਿਸ ਦੇ ਬਾਵਜੂਦ ਔਰ ਪੁਲਿਸ ਪ੍ਰਸ਼ਾਸਨ ਨੂੰ ਜਿਹੜਾ ਐਡਾ ਵੱਡਾ ਕਦਮ ਚੁੱਕਣਾ ਪਿਆ ਦੇਖ ਸਕਦੇ ਹੋ ਲਾਠੀਆਂ ਵੀ ਜਿਹੜੀਆਂ ਚਲਦੀਆਂ ਆ ਰਹੀਆਂ ਨੇ ਔਰ ਵੱਡੀ ਜਿਹੜੀ ਚੜ੍ਹਪ ਹੁੰਦੀ ਨਜ਼ਰ ਆ ਰਹੀ ਹੈ ਪੁਲਿਸ ਪ੍ਰਸ਼ਾਸਨ ਔਰ ਸਿੰਘ ਜਥੇਬੰਦੀਆਂ ਦੇ ਵਿਚਕਾਰ ਜਿਹੜੀ ਲਾਠੀਚਾਰਜ ਵੀ ਹੁੰਦਾ ਨਜ਼ਰ ਆ ਰਿਹਾ ਹੈ ਇਹ ਤਸਵੀਰਾਂ ਤੁਹਾਨੂੰ ਦਿਖਾਈਆਂ ਜਾ ਰਹੀਆਂ ਨੇ ਮੋਹਾਲੀ ਚੰਡੀਗੜ੍ਹ ਬਾਰਡਰ ਦੀਆਂ ਤਸਵੀਰਾਂ ਨੇ ਔਰ ਦੇਖ ਸਕਦੇ ਹੋ ਕਿ ਪੂਰੀ ਤਰ੍ਹਾਂ ਜਿਹੜਾ ਹਮਲਾ ਹੋ ਚੁੱਕਿਆ ਹੈ ਔਰ ਲਾਠੀਚਾਰਜ ਵੀ ਕੀਤਾ ਜਾ ਰਿਹਾ ਹੈ ਦੂਜੀ ਤਰਫ ਪੁਲਿਸ ਦੇ ਉੱਪਰ ਵੀ ਜਿਹੜਾ ਕਿ ਦੇਖ ਸਕਦੇ ਹੋ ਕਿ ਬਹੁਤ ਹੀ ਜਿਹੜਾ ਕਿ ਜ਼ਬਰਦਸਤ ਝੜਪ ਜਿਹੜੀ ਇੱਥੇ ਨਜ਼ਰ ਆਉਂਦੀ ਹੈ ਔਰ ARP ਫੋਰਸ ਔਰ ਜਿਹੜੀ ਕਿ ਪੈਰਾਮਿਲਟਰੀ ਫੋਰਸ ਦੇ ਨਾਲ ਨਾਲ ਮੋਹਾਲੀ ਔਰ ਚੰਡੀਗੜ੍ਹ ਪੁਲਿਸ ਪ੍ਰਸ਼ਾਸਨ ਦੇ ਵੱਲੋਂ ਔਰ ਸਿੱਖ ਜਥੇਬੰਦੀਆਂ ਨੂੰ ਜਿਹੜਾ ਰੋਕਿਆ ਗਿਆ ਹੈ ਪਾਣੀ ਦੀ ਬੁਛਾਰ ਕੀਤੀ ਗਈ ਹੈ ਔਰ ਲਾਠੀਚਾਰਜ ਵੀ ਕੀਤਾ ਗਿਆ ਦੂਸਰੀ ਤਰਫ ਜਵਾਬ ਦਿੰਦੇ ਹੋਏ ਸਿੱਖ ਜਥੇਬੰਦੀਆਂ ਦੇ ਵੱਲੋਂ ਤਲਵਾਰਾਂ ਦੇ ਨਾਲ ਅਤੇ ਲਾਠੀਆਂ ਦੇ ਨਾਲ
पुलिस के नाल भी जड़ी झड़प की गई है और दूसरी तरफ हौसले होर भी जड़े बुलंद होते नज़र आ रहे हैं। बोले सोनिहाल दे जड़े जकारिया दे नाल एक बार इतने मोहाली चंडीगढ़ बॉर्डर दी तस्वीर जो मरिया जमीर पिछे खलोता गांव मारे इतने मारे इतने अगो खो गए फिर मैं भी मारिया रे पटरो पटना रे माझे आले खड़े माझे आले आरो जिन्हें आना आरो। सो खासा रोज जड़ा सिख जथिया जथेबंदियों के भी देखने को मिल रहा है कि ये पीसफुल प्रोटेस्टर वालों किया जा रहा है। लगातार अज तीसरा दिन जड़ा है इस बॉर्डर के उपर जड़ा कत्ती जथेबंदियों के नाल और समूह संगत भी इतने पहुंची सन इतने जड़ा कि रोकया गया सी इन्हों बॉर्डर उत्ते क्योंकि पहला भी लगातार दो दिन गिरफ्तारियां इतने पाई गई और इन्होंने वालों गिरफ्तारियां दी गई पर इन्हों गिरफ्तारियों दौरान जड़ा छड़ दिता गया सी कोई धारा नहीं लगाई गई सी कोई जमानत भी जड़ी है बिना जमानत और बिना धारा के जड़ा छड़ दिता गया सी। लेकिन अज संगत होर भी ज़्यादा वड्डी पद्धर दे विच इत्थे पहुंचिया सी और जड़ा माहौल जड़ा हुण होर भी ज़्यादा तनावपूर्ण हुंदा नज़र आ रहा। ये बंदी सिंघां दी रिहाई नूं लैके पक्का मोर्चा जड़ा मोहाली दे विच लग्या आ और जिस दे लई सिख जथेबंदियां रवाना होईयां सी मोर्चे तों सीएम कोठी दा घराव किया जाना सीगा और भारी फोर्स जिहड़ी इत्थे तैनात की गई है मोहाली चंडीगढ़ बॉर्डर दे है। तस्वीरां ने जिहड़ियां तुहानूं सिटी होम न्यूज़ से सांझिया कर रहे हैं थोड़े नाल। लेकिन अपना हौसला ना छड़ते हुए हौसला ना हारते किसी तरह भी सिख जथेबंदियां निहंग सिंह फौजा और इस मोर्चे दे डटियां होईयां ने। ये वो जगह वो पॉइंट है जिथे जिहड़ा कि बॉर्डर दी तस्वीरां तुहाडे नाल सांझियां कर रहे हैं चंडीगढ़ मोहाली बॉर्डर दी तस्वीरां। प्रशासन दे वल्लों अज निहंग जथेबंदियां दे लाठी चार्ज किया गया और दूसरी तरफ दोनों दे विच जिहड़ा निहंग जथेबंदियां सिख जथेबंदियां दे नाल जिहड़ी झड़प हुंदी है लाठी चार्ज हुंदी है तलवारां भी चलाईयां जांदियां ने और एक बार फिर तो जिहड़ा कि फिर तो जड़ी कि हुण जड़ी झड़प हुंदी नज़र आ रही है। कौमी इंसाफ मोर्चा जड़ा कि मोहाली चंडीगढ़ बॉर्डर के कुछ ही दूरी तो लग्या है लेकिन उस मोर्चे तो चल के जत्था तो नाल समूह संगत जड़ियाँ अज सीएम कोठी का घराव करन जाना सी और सीएम की कोठी के बाहर सुखनी साहब का पाठ तो जपजी साहब का पाठ करना सीगा लेकिन इन्हों अगे जाने की इजाजत नहीं दी जा रही और इस जीत को लैके अज लगातार तीसरा दिन है और बीते दो दिन लगातार जड़ियाँ सिंह जथेबंदियों वालों गिरफ्तारियां भी जड़ियाँ दित्तियां जा रही ने लेकिन अज इन्होंने हौसले इन्ने को बुलंद ने कि लाठी चार्ज भी इन्होंने होया पानी के बछार भी हुई पर जड़े सिंह जथेबंदियां ने ते सिख जथेबंदियां जड़ियाँ ने वो फिर भी अपने हौसले बुलंद रखते मोर्चे डटिया हुई ने। सो असी होर भी इतने गलबात करन की कोशिश करते हैं लोगों के नाल भारी रोष जड़ा देखने को मिल रहा है। सो देखना यह होगा कि जिस तरह माहौल हुण होर भी गरमांदा आया नज़र आ रहा है कि इस दे विच हुण देखना होगा तस्वीर दे विच साफ हो पाएगा अगली तस्वीर दे विच कि जिहड़ा लगातार सिख जथेबंदियां इत्थे पहुँचदियां ने इकत्ती मैंबर कमेटी भी जिहड़ी पहुँचदी उहनां नाल बहुत वड्डी गिनती दे संगतां भी इत्थे पहुँचदियां ने। सो गलबात करांगे की कहना चाहोगे जी अज पानी दी बौछार भी की गई अगे नहीं जाण दित्ता जांदा।
एक गुलामी की निशानी असं पीसफुली जा रहे थे कि अंदर जाके पाठ करना नाम जपना सीएम के कोठी बार तब भी साढ़े पानी बुछारा चलाई गए सानू गिरफ्तार कर दे जे असी कुछ करते पहले उन्होंने हल्ला बोलिया जिहड़ी इंटा चलाईया साढ़े नाल नहीं सीगे वो बाहर के बंदे जिन्होंने पुलिस से इंटा मारिया साढ़े नाल नहीं सीगे मतलब कहना थोड़ा कि कुछ शरारती अंसर बाहरों आते हैं पुलिस से पथराव करते हैं तो इस करके थोड़े तो जरा पानी बुछार की पानी बुछार पहले ही हो गई सी इंटा दे वो बाहर दे आंसर सरकार ने भेजे हैं शरारती आंसर पुलिस ने चंडीगढ़ पुलिस ने भेजे हैं कोई पता नहीं चंडीगढ़ का एरिया का इन्होंने जिन्हें पहले पुलिस के पत्थर चलाए हैं साढ़े किसी बंद ने पुलिस के पत्थर नहीं चलाए जी बिल्कुल गलबात की है जेडे इतने सिख जथेबंदियों के नाल तो सिंघा के नाल तो जिन्हों का कहना है कि असी पीसफुल इतने प्रोटेस्ट कर रहे थे लेकिन जोड़ा माहौल खराब करने की कोशिश की गई है वो बाहरों कुछ शरारती अंसर के वालों की गई है ताकि जोड़ा असं पीसफुल इतने प्रोटेस्ट कर रहे हैं उस विघन पाया जाए सो जिसनों लैके जोड़ा पुलिस के वलों पानी की बरसात की गई है और लाठीचार्ज भी की गई है सो देखना है क्योंकि प्रशासन के वलों जोड़ा कि हूँ गलबात के जरिए जोड़ा कि इस माहौल शांत करने की कोशिश भी की जा रही है तस्वीर थोड़े न लगातार थानू दिखा रहे हैं सीटीएम न्यूज़ से मोहाली चंडीगढ़ बोर्ड तस्वीर ने जिथे बंदी सिंघा की रिहाई को लैके कौमी इंसाफ मोर्चा लग्या होया है और सीएम की कोठी का घराव करने इस बॉर्डर तो पार होना सी लेकिन बैरीकेडिंग की गई है लगातार तीसरे दिन तो यह माहौल जोड़ा नज़र आ रहा लेकिन पीसफुल प्रोटेस्ट किया जा रहा है लेकिन इन्होंने वालों जोड़ा जानकारी दी जा रही है सिख जथेबंदियों के वालों कि कोई शरारती अंसर के वालों आके पुलिस के उपर पथराव किया जाता जिसन लैके पुलिस के वालों भी जोड़ा जवाबी कार्रवाई के साढ़े उपर जोड़ा पानी की बुछार की गई है।